आजकल आप हमसे अधिक स्नेह इस कमल के प्रति दिखा रहे हैं। ये कमल किसी ने हमें बड़े स्नेह के साथ दिया है और जिस दिन ये कमल खिलेगा उस दिन हमारे जीवन में संतान का आगमन होगा। मैं सर्वज्ञ हूँ, सब जानता हूँ। तू क्या बताएगा मुझे? मैं बताता हूँ क्या करना है तुझे। आओ जाकर दैत्यों के दैत्य मूल को ढूंढो, जिसके पास सहस्त्र देशों का बल है। वही करेगा तुम्हारा उद्धार। क्या है ये? क्या विमर्श हो रहा है? कुछ नहीं मारा। कोई बात। समझी देवी केवल एक माँ, एक पत्नी नहीं, इस राष्ट्र की महारानी भी है। और महारानी होने के नाते अब गुप्पा हो गया मेरी बात की मतलब वो अनिवार्य है, चाहे वो परिस्थिति सुखमय हो या आपातकालीन। महारानी सीमावर्ती राज्य को जो हमने संधि संदेश भेजा था उन्होंने ठुकरा दिया है और युद्ध का आह्वान किया है। वो अपने दल बल के साथ हमारी सीमा पर खड़े आक्रमण के शंखनाद का इंतजार कर रहे हैं।